Hi. So let's get started with the implementing graphs. So basically that will mean that we need to figure out a way to take input from the user and print it out. Like print out the graph as well as take input from the user. So while we are taking input from the user, the way we should do it, or the way we are going to do it, is we'll ask the user how many vertices. Let's say the user says n vertices. Right? So I'm going to assume that my vertices are basically these. 0 to n minus 1. That's how I'm going to number my vertices. And then we are going to ask the we are not going to create anything for this. It's just that assumption in our head. So we'll have n vertices. Then we are going to ask the user how many edges. So user is going to give us a number for this and number for this. And once we know that we, let's say the user said 10 edges, so we'll run a for loop and we'll take 10 edges input. So 10 edges will be first vertex and the second vertex. So let's say first vertex is 3, second vertex is 5. And we'll have this 2D array, which will be our adjacency matrix. And we'll keep marking that these particular edges are available to us. So for example, 1, 2, if we know that there is an edge which basically goes from 1 to 2, then that basically means that first row, second column becomes true. But I think that should also mean second row, first to become true as well. भाई 1, 2 है जैसे 2, 1 भी तो हो सकता था, कोई डिफरेंस थोड़ी है ना. सो एक रोड है, सो हम वन वे रोड तो देख नहीं रहे अभी. हम हमारी सारी रोड्स बाई डायरेक्शनल है, हम यहाँ से जा सकते हैं तो वहाँ से वापस भी आ सकते हैं. ठीक है, अभी के लिए एटलीस्ट हमारे ग्राफ में ऐसा होता है. सो वी विल मार्क बोथ ऑफ दीज एज ट्रू, दैट वी हैव एन एज फ्रॉम 1 to 2 एंड वी हैव एन एज फ्रॉम 2 to 1 एज वेल. सो दैट्स व्हाट वी आर गोइंग टू डू. ओके, प्रिंट कैसे करेंगे? लेट्स से एक ये ग्राफ है हमारे पास. लेट्स से दिस इज द ग्राफ, एक आधा एज और डाल देते हैं. लेट्स से दिस इज द ग्राफ, यू नो प्रिंट इट. सो द वे वी आर गोइंग टू प्रिंट, वी आर गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम 0 एंड वी आर गोइंग टू प्रिंट ऑल द वर्टिसेस. नाउ वी कुड हैव डन इट दिस वे, व्हिच इज टेलिंग अस 0 एंड वी हैव एन एज फ्रॉम 0 टू 1 एंड 1, 5. इट्स गोइंग टू 1 एज एंड वी हैव अनदर एज व्हिच इज गोइंग टुवर्ड्स 5. फॉर नाउ वी आर नॉट गोइंग टू डू दिस. For now, we'll just print all the vertices in a particular order. What will be that particular order? That we'll figure out while we are trying to print. Okay? Great. Let's get started. So let's create our graph. Right? So in our graph, we'll have number of vertices and we'll have number of edges. We'll get both of these first. So हमारे पास edges आ गए, हमारे पास number of vertices आ गए. Now to store all the edges, we need to create this 2D array. So this 2D array is basically going to be n by n. Dynamically create करेंगे, statically create नहीं करेंगे. ठीक है, let's call it edges. दैट्स हाउ यू डू डायनेमिक एरे. लाइक अगर 2D एरे चाहिए तो पहले हमने फर्स्ट लेयर बना लिया अपनी. सो हमारे पास ये आ चुका है जहां पर हम एक्चुअली अपने एरे स्टोर कर रहे होंगे. ठीक है, सो अब एक और फॉर लूप लगाते हैं. दिस इज न्यू इंट. ठीक है, एंड मैं इसको बूलियन रख सकता था 2D एरे को, जो मेरा 2D एरे है मैं इसको बूलियन रख सकता था ट्रू फॉल्स स्टोर करने के लिए. बट अभी के लिए मैं इसको इंटीजर रख रहा हूँ एंड आई एम गोइंग टू स्टोर 0 एंड 1. ठीक है, 0 1 स्टोर करेंगे. 0 वुड मीन नो एज, 1 विल मीन देर इज एन एज. सो अभी इनिशियली तो इसमें सब जगह पे गार्बेज है तो गार्बेज हमें हटाना पड़ेगा. सो हम एक और लूप लगा लेते हैं. फॉर नाउ लेट्स पुट ऑल ऑफ दीज टू बी 0, दैट देर इज नो एज. ठीक है, कोई एज नहीं है. सो हमारा 2D array बन चुका है जिसमें कोई भी एज नहीं है. अब हमें क्या करना है? अब हमें यूजर से ये एजेस इनपुट लेने हैं. सो यूजर ने अगर बोला है कि ई एजेस हैं, सो आई हैव अ लूप
which will take these E edges input, first vertex and the second vertex. So I'm going to take input first vertex and the second vertex. So dono vertex aave. Now I'm going to say that we have an edge from first to second, and I'm also going to say that we have an edge from second to first. ये दोनों हमारे पास एज है. यूजर से इनपुट लिया हमने कौन से बीच में एज बनाना है और हमने वो एज बना दिया. ठीक है. सो ये करके बाय द टाइम आर फॉर लूप इज डन, जब हम यहां पहुंचेंगे तब तक बेसिकली हमारे पास पूरी मैट्रिक्स हमारी तैयार हो चुकी होगी. ठीक है, पूरी मैट्रिक्स हमारी तैयार हो चुकी है. ऑसम, ग्रेट. ठीक है जी, अब एक काम करते हैं, इसको प्रिंट करने के लिए कुछ बनाते हैं. So for print, I am actually going to call the print function. ठीक है, so I'm going to call the print function. So print function को मैं अपना edges का 2D array and साथ में बताऊंगा कितने vertices हैं ताकि वो अपना काम कर सके. So print function इसको लेके अपना पूरा काम करेगा. So I'm giving it all the edges and I'm giving it the number of vertices that it is that we have in our graph. देखो 2D array की dimension भी पता होनी चाहिए ना. So 2D array की इसको dimensions पता लग जाएंगे. Okay, great, awesome. So let's make our print function. So print function is not going to return anything. We are going to get edges and we are going to get rn. और अब हमें print करना है. ठीक है, क्या करें, एक काम करते हैं, सबसे पहले जीरो को प्रिंट कर देते हैं. ठीक है, सबसे पहले जीरो को प्रिंट करते हैं. मान लो तीन ही वर्टेक्स थे, जीरो वन टू, तो ऐसा हो सकता था. तो जैसे ही हमने जीरो को प्रिंट कर दिया, हम जीरो के एडजेसेंट देखेंगे कौन कौन है, उन सब पे कॉल कर देंगे कि आगे जाके प्रिंट कर दो. ठीक है, सो जीरो वन पे कॉल कर देगा एंड उसके बाद थोड़ी देर के बाद जीरो टू पे कॉल कर देगा एंड फिर हम बोल रहे हैं कि अब तुम आगे जा जाके प्रिंट करते रहो. सो इनिशियली अभी जीरो पे कॉल हुई है. सबसे पहले हम जीरो को प्रिंट कर देंगे, फिर हम जब आगे कॉल करेंगे तो हम उसको बताएंगे कि तेरे को जीरो पे नहीं प्रिंट करना है, अब तेरे को वन से प्रिंट करना है या फिर तेरे को टू से प्रिंट करना है एंड टू के आगे के तेरे को एडजेसेंट एजेस देखने हैं. सो इट सीम्स लाइक हमारे फंक्शन में हमें एक चीज और चाहिए, स्टार्टिंग वर्टेक्स क्या है, कहां से प्रिंट करना शुरू करना है. राइट, सो वी नीड द स्टार्टिंग वर्टेक्स एज वेल. एंड देखो, इट्स टोटली पॉसिबल दैट यू विल हैव अ ग्राफ लाइक दिस, विच बेसिकली मीन्स जीरो विल कॉल ऑन टू एंड टू विल कॉल ऑन वन. सो इनिशियली हम जीरो पास कर रहे हैं. ठीक है, सो हम अपने प्रिंट के अंदर एक स्टार्टिंग वर्टेक्स ले लेते हैं. Starting vertex and initially we can decide कहां से start करना है, but I am going to start from zero. So let's start from zero. So this is our starting vertex. Make sense? ठीक है, चलो. So आते ही सबसे पहले तो हम एक काम करेंगे, हम see out कर देंगे starting vertex को. Starting vertex को हम उठा के see out कर देंगे. ठीक है जी. So हमने लेट्स से स्टार्टिंग वर्टेक्स हमारा जीरो था तो हमने जीरो प्रिंट कर दिया. अब हम क्या करेंगे, हम देखेंगे जीरो किस किस के एडजेसेंट है, एक एक करके दोनों पे कॉल कर देंगे कि प्रिंट कर ले. होपफुली ये रिकर्सिवली आगे जा जाके पूरा हमारे लिए प्रिंट कर देगा. ठीक है, सो यू नीड टू चेक फॉर एन वर्टिसेस. इफ एजेस स्टार्टिंग वर्टेक्स से इस आई का अगर एज है, इफ देयर इज एन एज, दैट बेसिकली मींस हमें इसके ऊपर भी कॉल कर देना है. एंड इस बार जो स्टार्टिंग वर्टेक्स होगा वो ये आई होगा. सो अगर जीरो से ये टू था और ये लेट्स से फाइव था तो मैंने टू पे कॉल किया एंड स्टार्टिंग वर्टेक्स टू को बना के आगे कॉल कर दिया.
जब टू अपने आगे काम कराएगा, लेट्स से टू के आगे थ्री था, तो टू अपने आगे थ्री पे काम करके वापस आ जाएगा, फिर उसके बाद हम फाइव पे भी कॉल करेंगे कि फाइव जा अब तू भी अपना काम करा, फिर फाइव होपफुली वन एंड फोर पे जाके अपना काम कराएगा. ओके, वन थिंग दैट वी वॉन्ट दैट वी कुड चेक इज दिस, इफ आई इक्वल इक्वल स्टार्टिंग वर्टेक्स वी कुड कॉन्टिन्यू. ठीक है, उस बार ही कुछ करने की जरूरत नहीं है, वी कैन कॉन्टिन्यू. उसके अलावा हमें कुछ खास नहीं करना है. एक छोटी सी प्रॉब्लम है इसमें. देखो, हम सोच कर रहे हैं क्या होना चाहिए. द थिंकिंग इज, लेट्स से फोर वर्टिसेस हैं, ऐसे हैं, स्टार्टिंग वर्टिक्स ये देंगे, ये अपने एडजेसेंट देखेगा टू आ जाएगा, ये टू पे कॉल करेगा, सो जीरो प्रिंट हो चुका है, अब टू प्रिंट हो जाएगा. अब टू अपने एडजेसेंट देखेगा थ्री आ जाएगा, वो थ्री पे प्रिंट कर कॉल कर देगा. थ्री के एडजेसेंट वन आ जाएगा तो वो वन पे प्रिंट कॉल कर देगा और वन प्रिंट हो जाएगा. बट देर इज समथिंग दैट इज रियली रॉन्ग हेयर. सोच के देखो क्या होगा. मुझे लगता है हम थ्री पे पहुंचेंगे ही नहीं. व्हाट्स गोइंग टू हैपन इज, जीरो इज गोइंग टू कॉल ऑन टू, क्योंकि जीरो के एडजेसेंट है वो. अब टू जब अपने एडजेसेंट देख रहा होगा, टू जब अपने अपने एरे में ट्रेवर्स कर रहा होगा, तो उसको मिलेगा कि जीरो उसके एडजेसेंट है. तो टू एक्चुअली थ्री पे कॉल नहीं करेगा, टू पहले जीरो पे वापस कॉल कर देगा. जीरो खुद को दोबारा से प्रिंट करेगा और फिर वो वापस टू पे कॉल कर देगा. टू तो खुद को दोबारा से प्रिंट करेगा, फिर वो दोबारा जीरो पे कॉल कर देगा. एंड हम ऐसे ही घूमते रहेंगे. हम ऐसा क्यों घूम रहे हैं? क्योंकि जीरो टू के एडजेसेंट है और टू जीरो के एडजेसेंट है, तो जीरो टू पे कॉल करेगा, टू जीरो पे कॉल कर देगा. एंड वी विल कीप रिवॉल्विंग लाइक दैट. सो दैट्स अ प्रॉब्लम. हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा किसी तरह से. क्या करें? सो द प्रॉब्लम इज दैट जीरो is saying that I am adjacent to 2, but 2 is again saying that I am also adjacent to 0, so it's going back. Ideally, what should happen is that if you have already considered 0, if you have already gone through 0, you should not go back to 0. Bhai, aisa bhi ho sakta tha. Maan lo aisa hai. 0 ne 2 pe call kiya, 2 ne 1 pe call kiya, 1 ne 3 pe call kiya, 3 ne 0 pe call kar diya. Aise bhi cycle ghum sakti hai. साइकिल नहीं घूमनी चाहिए बस. ठीक है, साइकिल नहीं चलनी चाहिए हमारे पास. सो व्हाट वी रियली नीड टू डू इज वी विल कीप ट्रैक ऑफ व्हाट ऑल वर्टिसेस वी हैव ऑलरेडी सीन एंड हम उस पर वापस नहीं जाएंगे. मतलब सो जीरो टू पे कॉल करेगा, टू देखेगा जीरो एडजेसेंट है, बट टू क्या बोलेगा, अरे जीरो पे तो पहले जा चुके हैं तो चलो जीरो पे नहीं जाते. दैट बेसिकली मीन्स वी आर गोइंग टू मेंटेन समहाउ अ लिस्ट ऑफ वर्टिसेस दैट वी हैव ऑलरेडी सीन. ठीक है, अब या तो ये एक एरे हो सकता है, एक एरे एन साइज का, जिसमें हम मार्क कर लेंगे क्या क्या हम ऑलरेडी विजिट कर चुके हैं, क्या क्या हम ऑलरेडी विजिट नहीं कर चुके हैं, या फिर ये एक मैप हो सकता है, मैप विच इज स्टोरिंग वट ऑल नंबर्स यू हैव ऑलरेडी सीन. ठीक है, दोनों में से कुछ भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है. लेट्स डू, एक काम करते हैं, चलो विजिटेड का एरे ले आते हैं. सो वी विल समहाउ गेट एरे विच हैज एवरीथिंग दैट वी हैव ऑलरेडी विजिटेड. सो इनिशियली भी पास करेंगे इसको हम. सो इनिशियली भी पास करेंगे इसको हम. शुरू में अभी तो हमने कुछ भी विजिट नहीं किया है. तो हम इन सब को जीरो कर देंगे एंड इसको साथ में पास कर देंगे. इट विल मेक सेंस टू हैव दिस एज बूलियन एक्चुअली. सो लेट्स कीप इट बूलियन. तो अभी किसी को विजिट नहीं किया है तो हमने अपने विजिटेड में सब कुछ फॉल्स कर दिया. एंड ऊपर वी गोइंग टू मेक इट दिस. अब हम क्या करेंगे, ये प्रिंट कॉल करने से पहले
we will check if I has already been visited. Let's not call print on it and continue. हम skip कर देंगे, हम अगले I पे चले जाएंगे, ठीक है? So we will print only if I has not been visited so far. Now what's going to happen is, सबसे पहले हम starting vertex इसको देते हैं अगर, so zero देखेगा क्या मेरा one से edge है? नहीं है. टू से एज है? हाँ है. जीरो प्रिंट हो चुका है और वो टू पे कॉल कर देगा. यहां पर आएंगे, टू अब देखेगा क्या मेरा जीरो से एज है? हाँ है. क्या जीरो ऑलरेडी विजिटेड है? अच्छा, हमने मार्क नहीं किया. सो लेट्स मार्क दैट. सो लेट्स, जैसे ही हमने किसी चीज को प्रिंट कर दिया, एज सून एज वी प्रिंट समथिंग, लेट्स मार्क दैट एज विजिटेड. ठीक है, तो इसको हमने विजिटेड मार्क कर दिया. सो अब क्या होगा? सो जीरो टू पे कॉल करेगा, बट टू जब देखेगा कि जीरो उसके एडजेसेंट है, टू वापस जीरो पे कॉल नहीं करेगा, बिकॉज जीरो ऑलरेडी विजिटेड है. बिकॉज जीरो इज ऑलरेडी विजिटेड, हम ऐसा नहीं करेंगे. ठीक है, हम ऐसा नहीं करेंगे. ओके, सो दिस इज नाउ गोइंग टू वर्क एब्सोल्युटली फाइन, एकदम सही चलेगा ये, कोई इशू नहीं होगा इसमें. सो लेट्स सी क्विकली, एक बार इसको कंपाइल करके रन कर लेते हैं. ओके, सो सीम्स लाइक, अच्छा ठीक है, यहां पर हमने विजिटेड साथ में पास नहीं किया. सो लेट्स पास विजिटेड हेयर, विजिटेड पास कर देते हैं. लेट्स रन दिस. So we have four vertices, 0, 1, 2, 3, and let's say we have only three edges. The edges from 0 to 2, then we have an edge from 2 to 1, then we have an edge from 1 to 3, right? So it printed 0, 1, 0, 2, 1, 3. बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने सोचा था, वैसे इसने प्रिंट कर दिया. ठीक है, बिल्कुल वैसे ही उसने प्रिंट कर दिया हमारे. Awesome. So one thing that we have missed right now is that I am not going to do it in the session, that you should do it by yourself. Delete all the memory, free karo memory ko, memory humne free nahi kari hai, jo 2D array hai, jo visited wala array hai, sab kuch isko free karne ki zarurat hai hame, wo tum kar lena. Theek hai, wo tum kar lena. So basically what's happening is, if you just look at it, let's say this is my graph, ठीक है, and let's say you have a 6 as well here. Now which order will these things get printed in? सबसे पहले 0 print होगा, फिर 0 देखेगा क्या उसका 1 से एज है? हाँ है, तो वो 1 पे कॉल कर देगा, 1 print होएगा. 1 देखेगा उसका 0 से एज है, बट वो तो ऑलरेडी विजिटेड है, तो 1 वहाँ पे कॉल नहीं करेगा, 1 5 पे कॉल करेगा. 5 1 पे कॉल नहीं करेगा, 5 4 पे कॉल कर देगा. 4 3 पे कॉल करेगा, 3 2 पे कॉल करेगा, एंड 2 देन 6 पे कॉल करेगा. फिर 6 वापस, 2 वापस, एंड सो ऑन, हम वापस जाते रहेंगे. अब 0 2 पे कॉल करने की कोशिश करेगा, बट 2 ऑलरेडी विजिटेड हो चुका है, तो हम 2 पे भी कॉल नहीं करेंगे. सो दिस इज द ऑर्डर थिंग्स आर गोइंग टू गेट प्रिंटेड. दिस इज नॉट रियली द ऑर्डर. जब हम 0 से स्टार्ट किया हमने, देखा जाए तो 1 एंड 2 आर वेरी क्लोज टू 0. So we should have printed 1 and 2, but we are printing 1 and then 5, 5 to 4. So once we go into one direction, we keep going in that direction till we can go in that direction. So for example, maan lo yahan par ye nahi hota. If we did not have this edge, the order in which it will get printed is 0, 1, 5, 4. So you can't go further from 4. So it's going to go back, and 0 is going to call on 2 now. 2 is going to call on 3, and then 2 is going to call on 6. So this will be the order in case we don't have this edge. So basically, हम जिस direction में जा रहे हैं, deep जाते जा रहे हैं, जब तक हम जा सकते हैं. ठीक है? इसको actually हम DFS कहते हैं, depth first search.
That basically means once you go into one direction, we'll keep going into depth till the point we can't go anymore. जब नहीं जा पा रहे तो फिर वापस आ रहे हैं, फिर वापस हम दूसरी डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रहे हैं. अगर मुझे यहाँ पर 6 ढूंढना होता तो आई वुड नॉट फाइंड कि 0 से 2 पे जाओ, 2 से 6 पे जाओ. आई फाउंड दिस वे, 0 से 1 पे जाओ, 1 से 5 पे, 5 से 4 पे, अगर ये एज है 5 से 4 से 3 पे, 3 से 2 पे, 2 से 6 पे. दैट इज द पाथ दैट आई एक्चुअली फाउंड टू गो फ्रॉम 0 टू 6. दैट्स वाई वी कॉल इट DFS. इट गोज इन टू डेप्थ फर्स्ट. ओके, ग्रेट. खुद से इंप्लीमेंट करके देख लो. कुछ भी कन्फ्यूजन है तो दोबारा से एक बार देख लो, होपफुली चीज़ें क्लियर होंगी. थैंक यू.